इस छोटे से होल के अंदर से बहुत सारे छोटे छोटे बच्चों की रोने की आवाज आ रही थी। लेकिन गांव का एक जाबाज आदमी जब इस होल के अंदर गया तो अंदर का नजारा देखकर इसका तो होश उड़ गया। तो ये घटना है नेपाल की, जहां पर जंगल के बीचों बीच इस खतरनाक होल के अंदर से बहुत सारे छोटे छोटे बच्चों की रोने की आवाजें आ रही थी। और कुछ दिनों पहले गाँव से 5 बच्चे गायब भी हो गए थे। इसलिए गाँव के कुछ जाबाज लड़के हाथ में बड़े बड़े भाले लेकर इस होल के पास जाते हैं। लेकिन आखिर होल के अंदर जो मिला उसे देखकर तो आपके भी होश उड़ जाएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप भी भोलेनाथ के सच्चे भक्त हैं तो अभी के अभी इस वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में जय हनुमान लिखना ना भूले। तो आखिर होल के अंदर बहुत सारे कठपुतली के छोटे छोटे बच्चे मिलते हैं।